नमस्कार, आप देख रहे हैं नेक्स्ट 9 लाइफ। बॉलीवुड जगत इन दिनों काफी गम के माहौल में है। मशहूर फिल्म निर्माता यश चोपड़ा की पत्नी पामेला ने हाल में ही इस दुनिया को अलविदा कहा, जिसके बाद तमाम बॉलीवुड के किरदार यश चोपड़ा के घर मौजूद थे और आदित्य चोपड़ा को ढांढस भी दिया। पामेला चोपड़ा भले ही बड़े पर्दे पर नजर न आई हों, लेकिन फिल्मों में इनका योगदान काफी बड़ा है। बॉलीवुड के सबसे बड़े फिल्म मेकर यश चोपड़ा ने दर्शकों को अपनी रोमांटिक फिल्म से प्यार की एक अलग ही दुनिया दिखाई थी। इस दुनिया को बनाने में पामेला चोपड़ा का भी बड़ा योगदान था। पामेला चोपड़ा को आखिरी बार नेटफ्लिक्स की डॉक्यूमेंट्री द रोमांटिक्स में देखा गया था। इस डॉक्यूमेंट्री में ऑडियंस को यश चोपड़ा के फिल्मी सफर से रूबरू कराया गया था। साथ ही उनके इस खूबसूरत और लंबे सफर में उनकी पत्नी पामेला चोपड़ा के योगदान का भी जिक्र किया था। बताते चले, पामेला चोपड़ा पेशे से एक गायिका और लेखिका थी। उन्होंने अपने पति की कई फिल्मों में सुपरहिट गानों में आवाज दी थी। अगर पामेला चोपड़ा की गायकी की बात करें तो उन्होंने द रोमांटिक्स में बताया था कि उन्हें हमेशा से ही गायकी का शौक था और यश चोपड़ा इस बात को भली भांति जानते थे, इसलिए वे हमेशा ही अपनी फिल्मों के गाने की मीटिंग में उन्हें शामिल करते थे। धीरे धीरे पामेला उस ग्रुप का हिस्सा भी बन गई। उन्होंने आइकॉनिक रोमांटिक फिल्म दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे के गाने घर आजा परदेसी को आवाज दी। इसके अलावा उन्होंने हर शादी ब्याह में बजने वाले गाने बन्नों की आएगी बारात और सुपरहिट फिल्म चांदनी के गाने मैं ससुराल नहीं जाऊंगी को आवाज दी। इतना ही नहीं, अमिताभ बच्चन और राखी की फिल्म कभी कभी की स्टोरी राइटिंग भी की। उन्होंने फिल्म सिलसिला की स्टार कास्ट को भी स्टाइल किया था। शायद यही वजह थी कि यश चोपड़ा अपनी पत्नी को अपना क्रिएटिव हेड मानते थे। बॉलीवुड को एक से एक लव स्टोरी से वाकिफ कराने वाले यश चोपड़ा और पामेला चोपड़ा की लव स्टोरी भी काफी ज्यादा कहानी से कम नहीं थी। बताते चले कि इस कपल की यूं तो अरेंज मैरिज हुई थी, लेकिन इनकी पहली मुलाकात काफी दिलचस्प थी। यश चोपड़ा दिल्ली एग्जाम देने के लिए आए थे जब दोस्तों के जरिए इनकी मुलाकात पामेला से हुई थी। पहली नजर में दोनों को ही एक दूसरे से बिल्कुल